हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक। आज मैं आपको सिखाने जा रही हूँ पालक सेपू बड़ी। ये मंडी की बहुत ही फेमस डिश है जिसे मैं आसान तरीके से घर में बनाना सिखाऊंगी। पालक सेपू बड़ी के लिए जो सामान हमें चाहिए वो मैं आपको बताती हूँ। एक बड़ा प्याज बारीक कटा हुआ, 2 टमाटर कद्दूकस किए हुए, आधा कप दही, सूखा धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, नमक, थोड़ी सी कसूरी मेथी, 1 से 2 हरी मिर्च बारीक कटी हुई, 1 छोटा टुकड़ा अदरक का बारीक कटा हुआ, 8 से 10 कलियां लहसुन की कद्दूकस की हुई, 2 छोटे टुकड़े दालचीनी, 4 से 5 लौंग, आधा चम्मच भुना हुआ जीरा और आधा चम्मच बारीक पिसी हुई बड़ी इलायची और 200 ग्राम सेपू बड़ी, 1 किलो पालक जिसे मैंने धोकर काट कर छान के यहाँ रखा हुआ है, और इसको पकाने के लिए सरसों का तेल और बाद में डालने के लिए थोड़ा सा देसी घी, और इसी के साथ हमें डालना है फ्लेवर के लिए गरम मसाला, और बाद में गार्निश के लिए 3 से 4 चम्मच थोड़ी सी पतली करके मलाई। पालक सेपू बड़ी के लिए सबसे पहले हमने पालक को कुकर में डाल के 1 विसल देनी है और उसको हमने उबालना है। हमने इसमें 1 गिलास पानी का डालना है, और जो हमने अदरक और लहसुन काट के और कद्दूकस करके रखा है उसमें से आधा अदरक हम इसमें डाल देंगे और लहसुन की भी थोड़ी पेस्ट इसमें डाल देंगे। दालचीनी का भी 1 छोटा टुकड़ा हमने इसमें डाल दिया है। इसमें सिर्फ हमने 1 ही विसल लगानी है, पालक को ज़्यादा नहीं पकाना है। हमने पालक बॉईल कर लिया है, सिर्फ 1 विसल लगाई थी। ये देखिए, ये घुला नहीं है, इसमें पत्ते आपको हल्के हल्के नज़र आ रहे हैं। अब हम इसको हल्का सा ग्राइंड कर लेंगे, थोड़ा सा ठंडा करने का, हल्का सा ठंडा करके ग्राइंड कर लेंगे। जितनी देर पालक ठंडा हो रहा है उतनी देर हम थोड़े से पानी को गर्म करके उसमें सेपू बड़ी को डालेंगे। ये जो सेपू बड़ी है ये मंडी की फेवरेट डिश है, और ये तली हुई होती है, इसमें ऑलरेडी घी होता है, तो हमने इसको थोड़ी देर पानी में डालना है ताकि इसका जो एक्स्ट्रा घी है वो निकल जाए। पानी गर्म होने पर हमने इसे सिर्फ 2 मिनट के लिए बॉईल करना है। ये देखिए, ये एक सेपू बड़ी हो चुकी है। हम गैस को बंद कर देंगे। इसे हमने ज़्यादा नहीं गालना है। ये देखिए, ये अभी सख्त ही है, हल्की सी नरम हुई है। बाकी हम जब पालक में पकाएंगे उसमें अच्छी तरह से ये पकेगी। अब हमने इसको इसमें से पानी में से बाहर निकाल लेना है। ये सेपू बड़ी हमने निकाल ली है, और हमने ये पालक भी ग्राइंड कर लिया है। पालक को पतला नहीं करना है ग्राइंड करते समय। ये देखिए, इस तरह से मोटा रखना है, बीच में हल्का पत्ता भी दिखता रहे, क्योंकि बाकी पकाते समय हमने इसे पतला करना है। शुरू करते हैं हम पालक सेपू बड़ी बनाने। सबसे पहले कढ़ाई में हमने तेल डालना है। तेल को गर्म होने देंगे धुआं निकलने तक। तेल में से धुआं निकल चुका हुआ है, ये गर्म हो गया है। अब हम इसमें सबसे पहले डालेंगे ये दालचीनी का छोटा सा टुकड़ा, और जो 4 से 5 लौंग रखे थे। इसके साथ ही हम डालेंगे कटी हुई हरी मिर्च, और ये देखो ये होनी शुरू होगी। अब हम इसमें डालेंगे कटी हुई बारीक प्याज।
देखिए प्याज भुनना शुरू हो गया है। अब हमने इसमें डालने हैं कसूरी मेथी, आधा चम्मच रखी हुई थी। इसके साथ ही हमने डालना है कटा हुआ बारीक अदरक और लहसुन की पेस्ट जो हमने कद्दूकस करके रखा हुआ था। देखिए प्याज ने घी छोड़ना शुरू कर दिया है। जब मसाला घी छोड़ना शुरू कर दे इसका मतलब वो पक गया है और उसको उससे ज़्यादा नहीं पकाना चाहिए। अब हम इसमें डालेंगे कद्दूकस किए हुए 2 टमाटर और इसमें हम डालेंगे बड़ी इलायची का 2 बड़ी इलायची का हमने पाउडर रखा हुआ है वो डालेंगे और थोड़ा सा जीरा भूनकर उसका पाउडर बनाया हुआ है उसको डालेंगे। देखिए कि टमाटर भी अब गल गए हैं। अब हम इसमें डालेंगे 1 चम्मच धनिया पाउडर। मिर्च हमने हरी भी काट के डाली है, बाकी आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। वैसे इसमें थोड़ी सी तीखी मिर्च अच्छी लगती है। थोड़ा सा हल्दी पाउडर और अब हम इसमें डालेंगे जो सेपू बड़ी हमने गर्म पानी से निकाल के रखी है, इसे इसमें ऐड कर देंगे। सेपू बड़ी को हमने हल्का सा 1 से 2 मिनट भूनना है। ये सेपू बड़ी भून चुकी हुई है। अब हम इसमें डालेंगे ग्राइंड किया हुआ पालक। अब हमने इसमें नमक डालना है और गरम मसाला आधा चम्मच। और अब हमने इसे थोड़ी देर 5 से 10 मिनट के लिए पकने देना है ताकि जो सेपू बड़ी है वो भी गल जाए और हमारा पालक भी कच्चा ना रहे, वो भी अच्छी तरह से पक जाए। हमने इसमें डालना है देसी घी। देसी घी आप थोड़ा ज़्यादा भी डाल सकते हैं, इसमें देसी घी की फ्लेवर बहुत अच्छी आती है। मैंने 2 चम्मच डाले हैं भर के, क्योंकि इसमें इसका जब पकता है इसमें इसकी बहुत अच्छी फ्लेवर आती है। और इसके साथ ही हमने डालना है इसमें धीरे धीरे करके जो हमने आधी कटोरी दही की रखी थी उसे ऐड करना है। पालक सेपू बड़ी पकाते समय आपने जो खास ध्यान रखना है कि गैस बिल्कुल सिम रखनी है, कि जितना ज़्यादा कड़ेगा उतने ज़्यादा स्वाद बनेगा। इसको धीरे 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 धीमी गैस पर पकाना है, आस्ते आस्ते पकने देना है। पालक सेपू बड़ी पककर तैयार हो गई है। इसमें सेपू बड़ी भी गल चुकी हुई है और पालक भी बहुत अच्छी तरह से पक चुका हुआ है और इसका रंग भी बहुत अच्छा निकल गया है और इसकी खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। अब हम इसे ये सर्व करने को तैयार है। पालक सेपू बड़ी बनकर तैयार हो चुकी हुई है। इसे आप गर्मा गर्म सर्व कर सकते हैं चपाती के साथ। फ्रेंड्स, यदि आपको मेरे द्वारा बनाई हुई पालक सेपू बड़ी पसंद आई हो तो आप भी प्लीज़ इसे ट्राई कीजिए और इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। थैंक यू।